हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप सबको सर्दी के लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट दिखाने जा रही हूँ। तो ये है हमारी फिंगर्स। तो आपको क्या करना है, ये जो टॉप ऑफ द फिंगर्स है उसको आपको ऐसे रोटेट करना है, प्रेस इट एंड रिलीफ। रोटेट करना है, प्रेस करना है और रिलीफ। मीन्स चार उंगलियां दोनों हाथ की, उसको हम अच्छे से रोटेट करेंगे, प्रेस करेंगे, छोड़ेंगे। तो ये पॉइंट नंबर 1। नाउ दूसरा एक पॉइंट है जो है हमारा थंब के इनर साइड में। तो यहां पे मैं आपको पॉइंट करके बताती हूँ। You just press this for 2 minutes। आपको 2 मिनट के लिए इसको रोटेट करना है अच्छे से, फिर उसको छोड़ना है। तो ये है हमारा सर्दी, जुकाम और गले में खराश, गले में किसी को पेन है सर्दी की वजह से, तो ये है दूसरा पॉइंट। अभी तीसरा जो पॉइंट है तो वो है हमारी हथेली में। तो ये हथेली में आपको यहाँ पे जैसे मैंने निशान बनाया है, तो आपको वहां पे भी आपको 2 मिनट के लिए प्रेशर देना है और छोड़ना है। 2 मिनट के लिए प्रेशर देना है और छोड़ना है। अगर सिर्फ गले में दुख रहा है किसी को, तो इसके लिए ये है पॉइंट। तो ये है, अगर आप सोचोगे कि ये हमें कैसे मालूम पड़ेगा कि ये परफेक्ट पॉइंट है कि नहीं है। अगर आपको गले में पेन है और अगर आप ये प्रेस करते हो, तो ये पॉइंट पे अगर आपको दर्द हो रहा है, दैट मीन्स यू फाइंड आउट द करेक्ट पॉइंट। होप यू लाइक दिस एक्यूप्रेशर पॉइंट्स। आप सबको ये मेरा लाइव वीडियो है। आज मैंने फर्स्ट टाइम लाइव किया है, तो होप यू ऑल लाइक दिस वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई चैनल। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए स्टे फिट एंड फाइन। बाय बाय। थैंक यू, बाय बाय।